गंजेई सहित कफ सिरप जबत 10 गिरफ संबलपुर अईठापाली बसस्टाण्ड निकटरू 43 केजी गंजेई जबत होईछि। एही घटनार 7 जन को गिरफ करा जायछि। एही गंजेई फुलवाणी रायपुर और बिहार को चालाण होउतला। सेबळी सरकारी बसस्टाण्ड बेआईन चालाण बेले कफ सिरप जबत करिछि संबलपुर टाउन थाना पुलिस। कफ सिरप देशी मद और निशा बटिका बिक्री करने अभियोग में 3 जन गिरफ। आज एने संबलपुर सदर एसडीपीओ तोफान बाग एक सांबादिक सम्मेलन में सूचना दैछन्ति। आमर छत्तीसगढ़ी पिला बसस्टाण्ड से प्राइवेट बसस्टाण्ड ओह्लैंट से माने गंजेई चालाण कर खबर पाई आमर सागे सागे रेड करते टोटाल 7 जन को से डिटेन करते पाखरे जो बैग गुड़ाक था 43 केजी 600 ग्राम 4-5 जो बैग था सेटा सीज करछंती। हमर टाउन पुलिस स्टेशन हमर गवर्नमेंट बस स्टैंड पाखरे रेड करथिले एवं सेथिरे 3 जन पिला जो माने कोरेक्स बिक्री करिया पई रखिथिले एडल्ट्रेट कप सिरप प्लस सील्ड कप सिरप सीरा को 3 जन को धरिछंती।